घुटना सीधा करके वापस यहीं पे ना, हाँ वही सर। ये वाला हाँ झुकने पे ही लग रहा है, पीछे झुकने पे इसमें नहीं, इसमें नहीं आता है। इसमें नहीं आता। ठीक है, उल्टा लेटेंगे, दोनों हाथ पकड़ लीजिए। कमर को आगे, बॉडी एकदम लूज, रिलैक्स। ठीक है, लूज। इसको पीछे, ये आ गया लूज, ढीला। ओके, लेटना है, बॉडी ढीला, लूज लूज। अब झुक के देखिए तो, बहुत हद तक शुरू है बहुत गया फिर। बहुत मूवमेंट आया। मतलब पहले तो अब समझिए एक भी तो हो रहा था, तो पूरा सट गया ऑलमोस्ट। ठीक है।